अरे ये क्या चिंकी मिंकी पिंकी, ये तुम लोग कहाँ आ गई हो? ये तो लग रहा है जंगल आ गई है चिंकी मिंकी पिंकी। लेकिन चिंकी मिंकी पिंकी जंगल क्यों आई है? तो चलो हम ना उसे पूछते हैं वो जंगल क्यों आई है। अरे चिंकी मिंकी पिंकी, तुम लोग जंगल क्यों आई हो? जंगल में तो शेर बाघ रहते हैं, तुम लोग को खा जाएगा। अरे नहीं नहीं, हम लोग को ना किसी ने बताया कि यहाँ ना बहुत सारे सामान मिलते हैं जंगल में, इसलिए हम ना खोजने आए हैं सामान। हम लोग को भी मिल जाएगा सामान तो हम लोग ना घर चले जाएंगे। अरे चिंकी मिंकी पिंकी, तुम लोग को किसने बताया जंगल में सामान मिलता है? तो चलो हम ना देखते हैं सामान जंगल में है या नहीं। तो चलो हम भी इसका मदद कर देते हैं चिंकी मिंकी पिंकी का सामान खोजने में। तो चलो हम देखते हैं चिंकी मिंकी पिंकी कि सामान कहाँ है। जंगल में भी कोई सामान रहता है क्या? चिंकी मिंकी पिंकी को किसने बता दिया? अरे ये क्या है? ये तो लग रहा है कुछ नजर आ रहा है इसमें। तो चलो हम देखते हैं यहाँ पे क्या है। ये देखो, अरे चिंकी मिंकी पिंकी, ये देखो, ये तो टोटो है। ये तो टोटो गाड़ी है जो कि जंगल में मुझे मिला। ये तुम रखो और हम देखते हैं और क्या क्या है जंगल में। अरे ये क्या नजर आ रहा है? ये देखो, तो चलो देखते हैं यहाँ क्या है। अरे ये देखो, ये तो लग रहा है, वाह, ये देखो, ये है हाथी राजा। वाह, ये तो बहुत ही सुंदर हाथी राजा है। तो चलो इसे ना दे देते हैं चिंकी मिंकी पिंकी को। अरे चिंकी मिंकी पिंकी, तुम लोग भी ना सामान खोजो, यहाँ क्या क्या है, तुम लोग को भी कुछ मिलेगा। यहाँ तो बहुत ही प्यारा सामान मिला। और देखते हैं यहाँ क्या क्या है। तो चलो। अरे ये क्या नजर आ रहा है? ये देखते हैं क्या है। अरे ये क्या है? ओ वाह, ये देखो, ये तो फल रखने वाला डोलची है। तो चलो इसे भी चिंकी मिंकी पिंकी के पास रख देते हैं। और देखते हैं यहाँ क्या क्या। अरे ये क्या नजर आ रहा है? ये देखो, ये रही खरगोश रानी। वाह, ये तो खरगोश है। वाह, ये तो बहुत ही प्यारा खरगोश है। तो चलो इसे भी रख देते हैं। अरे ये क्या है? ये भी देखो, ये क्या नजर आ रहा है? ये भी लगता है कुछ है क्या? अरे ये तो कप है। वाह, जिसमें चिंकी मिंकी पिंकी चाय पिएगी। वाह, ये भी रख देते हैं। यहाँ पर तो बहुत ही सारा सामान मिल गया। तो और देखते हैं यहाँ क्या क्या है। अरे वो देखो, वो क्या नजर आ रहा है पिंक कलर का? ये देखते हैं ये क्या है। अरे ये देखो, ये तो प्लेट है। वाह, ये तो बहुत ही अच्छा प्लेट है। ये भी रख देते हैं। और देखते हैं जंगल में क्या है। अरे लगता है जंगल में सारा सामान खत्म हो गया क्या? चलो देखते हैं। अरे ये देखो, ये क्या है? ये तो पेड़ पे चढ़ा हुआ है। तो चलो देखते हैं ये क्या है। ओ वाह, ये देखो, ये तो बहुत ही छोटा सा चूहा है। वाह, चूहे को ना यहाँ रख देते हैं। और देखते हैं यहाँ क्या क्या है। अरे ये क्या लटका हुआ है? तो चलो देखते हैं ये क्या है। ये तो लग रहा है डमरू है। वाह, तो डमरू बजाते हैं। वाह, ये तो बहुत ही अच्छा बजता है। तो चिंकी मिंकी पिंकी ये भी रख लो। वाह, चिंकी मिंकी पिंकी को तो बहुत सारा सामान मिल गया है। तो चलो और देखते हैं यहाँ क्या है। इसी में मिलेगा। इस पेड़ पे ना बहुत सारा सामान रहता है। तो चलो इस पेड़ पे ही देखते हैं। अरे ये क्या नजर आ रहा है? ये क्या है? ये तो लग रहा है कुछ जानवर तो नहीं है ना। तो चलो देखते हैं ये क्या है। अरे वाह, ये देखो, ये तो झूला है जिस पर जानवर लोग बैठे हैं। तो चलो इसे भी पिंकी को दे देते हैं। अरे पिंकी को लगता कुछ भी नहीं मिला है, तो ये झूला रख लो।
तो चलो चिंकी मिंकी पिंकी तो खुश हो गई है खिलौने को देखकर। अरे ये क्या, चिंकी मिंकी पिंकी तो रोने लगी। ओ लगता है ना चिंकी मिंकी पिंकी को ना भूख लग गया है, इसलिए चिंकी मिंकी पिंकी रो रही है। तो चलो जंगल में ना फल खोजते हैं, फल भी होगा जंगल में तो चिंकी मिंकी पिंकी खा लेगी फल। तो चलो हम ना खोजते हैं फल कहाँ है। अरे फल तो कहीं नहीं दिख रहा है, तो चलो देखते हैं और देखते हैं कहाँ है क्या है। अरे वाह, ये देखो ये क्या नजर आ रहा है, तो चलो देखते हैं ये क्या है। अरे ये देखो ये तो बहुत सारे फल है। ये रहा सेब, और ये तो अनार है, और ये केला भी है। वाह, चिंकी मिंकी पिंकी खाकर तो खुश हो जाएगी। तो और चलो देखते हैं और क्या क्या है यहाँ। और अब ना हम लोग चलते हैं घर। अब तो बहुत सारा सामान भी मिल गया चिंकी मिंकी पिंकी को। तो चिंकी मिंकी पिंकी घर चलो अब। तो बच्चों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय बच्चों।